नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल ज्ञान चक्षु पर हैं आप। अब बताने जा रहा हूँ आपको बालकों की खांसी, जो छोटे बालक होते हैं उनकी खांसी के विषय में। धनिया और मिश्री साबुत ले लीजिए, इनको पीस लीजिए, बाज़ार से पिसा पिसाया मत लाइए। और चावल के जल के साथ पीने से बालकों की खांसी और श्वास दूर हो जाते हैं। अगर दूध पीने वाले बालक को भयानक सूखी खांसी हो तो उसको दूध पिलाने वाली जो है महिला, उसको पीपल और घी से भुना हुआ उड़दों का जूस पिलाएं। उड़द का सूप पिला सकते हैं, उड़दों का जूस पिलाएं, पीपल और घी से सिद्ध। दाख, पीपल और सौंठ, इनका चूर्ण बना करके शहद और घी में मिलाकर चटाने से बालकों की 500 तरह की खांसी में आराम आ जाता है। ये छोटे छोटे नुस्खे बहुत काम के हैं दोस्तों, इनको आप प्रयोग करके ज़रूर देखें। महिलाएं विशेषकर ध्यान दें, क्योंकि छोटे बच्चों का पालन पोषण तो महिलाओं पर ही डिपेंड होता है।